बहुत दिक्कत है। अभी बहुत ज़्यादा साइक्लोन का असर है यहाँ पे, जो कि बहुत ही ज़्यादा तेज़ हवा चल रही हैं और बारिश कंटिन्यू बंद नहीं है कल रात से लेके अभी तक में। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको इससे पहले वाली वीडियो में बताया कि अभी हम लोग हैं आंध्र प्रदेश विजयवाड़ा में, और यहाँ साइक्लोन जो आया हुआ है उसके चक्कर में बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। कंटिन्यू 24 घंटे हो चुके हैं। दोस्तों, अभी तो हम जहाँ रुके हुए हैं वहाँ रुके हैं और बहुत ज़्यादा बारिश है। देखिए मेरे पीछे अभी भी पानी पड़ रहा है और ये चारों तरफ पेड़ हैं। थोड़ी हवा कम हो गई है यहाँ पे अभी, और बहुत दिक्कत है। अभी बहुत ज़्यादा साइक्लोन का असर है यहाँ पे, जो कि बहुत ही ज़्यादा तेज़ हवा चल रही हैं और बारिश कंटिन्यू बंद नहीं है कल रात से लेके अभी तक में। तो अभी तो हम रुके हुए हैं, तो अंदर है ये हमारा हॉस्टल है जहाँ रुके हैं। तो इसमें अभी तो बचे हुए हैं हम लोग पानी से और उससे। खाने पीने की भी बहुत दिक्कत है यहाँ से। बहुत दूर तक मार्केट नहीं है। यहाँ से जब खाना खाने जाएंगे तो कम से कम हमें 3 किलोमीटर पैदल चल के जाना है। 3 किलोमीटर के बाद तो यहाँ कुछ खाने के लिए मिलता है और बहुत बुरी कंडीशन है इस समय। हम लोग कैसे रुके हुए हैं अभी हम जानते हैं और कोशिश कर रहे हैं जल्द से जल्द अपने घर वालों से मिलेंगे। हम जाएंगे अभी निकल करके यहाँ से। दोस्तों, ये कल की वीडियो है। मैंने आपको दिखाया था कि हम लोग जहाँ पे अपने काम से गए हुए हैं वहाँ पे किस तरीके का मौसम था, कितनी तेज़ हवा चल रही थी। और फिर हम लोग अपने हॉस्टल में वापस आ गए थे, लेकिन अब बहुत बुरी तरीके से फंस गए। और यहाँ से ऑल ट्रेन जितनी भी गाड़ियाँ हैं वो सब कैंसिल बता रहा है। तो बहुत कोशिश कर रहे हैं हम लोग कि कैसे भी यहाँ से निकलें, क्योंकि यहाँ रोज़ मौसम बिगड़ता जा रहा है, खाने पीने की दिक्कत भी हो रही है। तो जल्द से जल्द अब घर चला जाए, क्योंकि बहुत दिन हो गए हैं घर से निकले हुए और बहुत बेकार मौसम हो चुका है। आप लोग देख ही रहे हैं, चारों तरफ बादल छाए हुए हैं, बारिश बंद होने का नाम नहीं ले रही है। और इस चक्कर में हम लोग बहुत परेशान हैं। अभी कोई भी ट्रेन ऐसी नहीं है जो सीधे हमारे घर की तरफ जा। देखिए दोस्तों, हवा के मारे पेड़ का कितना बुरा हाल हो रहा है कि देखिए कितने झुके हुए पेड़ हैं। आपको दिखाता हूँ मैं, ये देखो, और झुके और झुके और झुके, बिल्कुल गिरने जैसे पेड़ हो रहे हैं। बारिश अभी भी बंद नहीं है। दोस्तों, जो मौसम बारिश के समय बहुत सुहावना लग रहा था, अच्छा लग रहा था, वो दिन प्रतिदिन जैसे जैसे टाइम बीता वैसे वैसे बिगड़ता चला गया है। और अभी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है मौसम की यहाँ पे। और कैसे भी बस अब कोशिश ये है कि हम कैसे भी घर की तरफ निकलें अपने, कितना भी घूम के जाना पड़े तो निकलने की तैयारी में है, क्योंकि बहुत दिक्कत है। ये कल वाली वीडियो है जिसपे कि मैं आपको बता रहा हूँ केवल, क्योंकि मौसम जो अच्छा लग रहा था अब वो मौसम बहुत ज़्यादा बिगड़ गया है। तो दोस्तों, आप सभी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि मेरे जैसे ऐसे यहाँ पे बहुत से जने हैं जो कि बीच रास्ते में फंस गए हैं और यहाँ से उनके पास घर लौटने के लिए कोई भी ट्रेन या साधन उपलब्ध नहीं हो पा रहा है। और जैसे तैसे वो गुजारा कर रहे हैं अपने खाने पीने का। और बहुत अच्छी जगह है आंध्र प्रदेश, बहुत सुंदर जगह है विजयवाड़ा, लेकिन क्या करें, मौसम ख़राब होने की वजह से सारा जो भी सुंदरता थी वो बहुत ज़्यादा हमें भारी पड़ गई है और फंस गए हैं हम लोग। तो बने रहिएगा दोस्तों, हैं फिर नए अपडेट के साथ ज़्यादा, और कमेंट करके बताइएगा। क्योंकि मैं जैसी भी पोजीशन है आपको वीडियो ज़रूर बता रहा हूँ। वहाँ पे मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब है और यहाँ से भी ज़्यादा मौसम जो है वो चेन्नई में ख़राब है, बहुत ज़्यादा।
वहाँ पे साइक्लोन का असर है। भयंकर तूफान आया हुआ है। बहुत ज़्यादा पेड़ अपने देखिए दोस्तों, बहुत तेज हवा के मारे झुके पेड़ हुए का हैं कितना हवा में। बुरा हाल हो रहा है कि देखिए कितने झुके हुए पेड़ हैं। बहुत खतरा है आपको इनसे। दिखाता हूँ मैं, ये देखो एकदम कितने झुक जा रहे हैं और हवा झुके में। और झुके और अंदाजा लगा झुके, सकते हैं कि कितना दबाव है हवा में। बिल्कुल गिरने जैसे अशोक पेड़ के हो रहे हैं। ये और आम के देखिए कितने झुके हुए हैं, बहुत ज़्यादा। बारिश अभी भी बंद नहीं दोस्तों है। वीडियो को शेयर कीजिएगा और हम किसी भी पोजीशन में यहाँ से घर निकलेंगे उसके बाद जो भी हमने विजयवाड़ा की वीडियो शूट कर रखी हैं वो एक एक करके हम आपको डालेंगे, क्योंकि पहले लुक में विजयवाड़ा बहुत सुंदर लगा था, लेकिन अब मजबूरी है कि हमें आगे की हम कोई वीडियो नहीं डाल पा रहे हैं, क्योंकि इस समय हम खुद ज़्यादा फंसे हुए हैं, हॉस्टल में रुके हुए हैं। जैसे तैसे काम चल रहा है हम लोगों का कि किसी भी तरीके से रुकें और बस इस मौसम से बचे रहें हम सभी जने। हवा चल रही है और सभी जनजीवन प्रभावित हो गया है। सारी ट्रेनें कैंसिल हैं यहाँ से। खाने पीने की व्यवस्था भी बहुत ज़्यादा बिगड़ चुकी है, क्योंकि हम तो रुके हुए हैं यहाँ पे हॉस्टल में, तो हम बचे हुए हैं इस तूफ़ान से और कोशिश कर रहे हैं जल्द से जल्द हम घर पहुँचें। और कैसे हम लोग घर पहुँचते हैं इसकी भी वीडियो मैं आपको बना करके बताऊँगा कि हम कहाँ कहाँ होते हुए घर पहुँचे हैं। तो बस आप वीडियो को देखते रहिएगा, लाइक शेयर कीजिएगा दोस्तों, और वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा कम्युनिटी में। सुदर्शन के साथ बने रहें और हम लोग कैसे मिलते हैं रुके दोस्तों हुए हैं अभी हम जानते हैं और कोशिश कर रहे हैं जल्द से जल्द अपने घर वालों से मिलेंगे, जाएंगे अभी निकल करके यहाँ से। हर हर महादेव, हर हर महादेव।